Congress MP Rahul Gandhi has just left the ED offices after being grilled for over 8 hours for his alleged role in a decade-old scam. He's been summoned again tomorrow, but even as the questioning was on behind closed doors, Congress leaders launched a satyagraha across the country. However, the show of solidarity turned a little awkward through the day. कौन सा ही काम क्या है, महंगाई बढ़ाई भाजपा सरकार ने और हुकुमशाह सरकार है, इसलिए हम इसके धिक्कार करने के लिए आए। मेरे को कुछ मालूम नहीं है कि इसके बारे में। जो मैम ने बोला मेरा गला खराब होने के नाते। अच्छा सर, आपको पता है किस वजह से समन भेजा गया राहुल गांधी? जो प्रदर्शन में आए, क्या ये प्रदर्शन किस चीज? सर मेरे को नहीं पता इसके बारे में, और किसे पूछना? ये प्रदर्शन के बारे में पता नहीं है, बैठे ही है खाली। हाँ कैसे आए? नहीं अभी बैठे ही, हम भी यहाँ सुन नहीं रहे हैं, क्या बोल रहे हैं क्या नहीं सुनने के लिए बैठे हैं। मतलब आपको आइडिया नहीं है किस लिए आया? ये झंडा फैलाने के लिए, 500 बोल के लाए थी मर्दी का। 500 रुपए देते बोले। क्यों है ये प्रोटेस्ट? मैम बताएंगे, मैम बताएंगे, आपको नहीं मालूम ये क्यों प्रदर्शन कर रहे हैं? ये बिजली के लिए कर रहे हैं, हमें बड़े बिल बहुत ज्यादा आ रहा है, महंगाई बढ़ाई भाजपा सरकार। मेरे को कुछ मालूम नहीं है, इसमें मैम बताएंगे। You're watching the News Hour at 10, debate number 2 on Times Now, Super Prime Time. Okay, Guru Prakash, national spokesperson of BJP, joins us along with Sunny Dhiman, and we have Kuntal Krishna, political analyst, also here with us, political analyst Shubhranshu Rai. Guru Prakash, I want to start by asking you, today the Congress kept saying, we are doing a satyagraha, why is the BJP so troubled? You see, Padmaja, in front of the entire country today, there was one single question. Is Mr. Rahul Gandhi above the Constitution of India? Is Mr. Rahul Gandhi above the law of the land? What could have been a very general procedure, Mr. Rahul Gandhi going to the agency, answering some questions, but that's the whole problem. That's where the fundamental problem is, that he does not know how to answer the question. If going to an obituary, visiting a museum, visiting a monument, he needs help from Google, he needs help from mobile. So this entire facade was created, which was exposed by none other than Mr. Digvijay Singh himself. Mr. Digvijay Singh, former Chief Minister of Madhya Pradesh, a very senior leader of the Congress party, says, Hazri kahan lagana hai? Attendance kahan lagana hai? He came all the way from Madhya Pradesh saying that attendance lagana hai mujhe. So I think it stands exposed in front of the entire country today. Okay. What could have been a very normal day for the Congress party, they created all this facade and now they stand exposed in front of the entire country today. They are not above the constitution, they are not above the law of the land, they must face the law. Kuntal Krishna, how will you convince people of Rahul Gandhi's innocence when Congress leaders only them are not convinced? Sirf hazri lagane gaye the, not with any sense of conviction. Padmaja, today we saw a new law of vendetta politics. Aur jahan tak you are saying ki no one is knowing, so let me tell you, 22,000 Delhi police personals and paramilitary force was deployed in Delhi alone. Delhi alone. Rahul Gandhi is one person who is fighting this establishment and Mr. Modi's dream of turning India into a dictatorship. So this establishment, Modi and RSS, is afraid of him. Rahul Gandhi, today what we saw, I told you, it's a new low. It's a new low. Rahul Gandhi ne kadam rakha aur puri ki puri sarkar Bharat ke hil gayi. 22,000 logo ko aapne Delhi ki sadkon pe utar diya. And what we saw today was a reaction of common people of India. But sir, aap to aise bol rahe hain, aaj pata nahi angrezon se azadi ke liye lad rahe the. Don't know. Yeah. Aap to ek corruption case ke khilaf lad rahe ho aaj. Padmaja, it's a fact. Gandhi ji ne un angrezon ko bhagane ke liye ladai ladi thi aur Rahul Gandhi ji ne 90 crore ke shares bhi liye the na. That's why you ji. नहीं नहीं पद्मजा, ये सारी चीजें भारत की जनता जानती है।
That's why you saw today, even your cameraman asked someone now that why are you here? He simply said, I am here to support Rahul Gandhi. Mahangai no, actually he said, Rahul Gandhi is fighting for me. Promise your cameraman only showed it to us. एक आदमी ने 500 रुपए के लिए आया था बेचारा पद्मजा वो आपके कैमरा मैन ने बात दिखाई एंड पद्मजा लेट मी टेल यू 22,000 पुलिस पर्सनल्स एंड पाला मिलिट्री फोर्स वाज डिप्लॉयड इन दिल्ली ओनली पूरी दिल्ली छावनी बना दी थी आपकी सर भारत की सरकार ने देखिए गुरु प्रकाश मिस्टर मोदी मिस्टर शाह एंड आरएसएस दे आर अफ्रेड ऑफ हिम सिंहासन खाली कीजिए राहुल गांधी आ रहे हैं आई पर्सनली Now, I personally don't know from where is this data coming out of 22,000 police personnel or the paramilitary forces. I don't think that this is a correct data. We must go and verify this data. But Padmaja, one thing that stands out from today's drama which we saw, this is clearly Mr. Surjewala saying, Mr. Rahul Gandhi, maafi nahi mangenge. Rafael case mein kya hua tha? सुप्रीम कोर्ट में अनकंडीशनल अपॉलॉजी चौकीदार चोर है ये बोल करके देश के करोड़ों चौकीदारों का आपने अपमान किया सुप्रीम कोर्ट में अनकंडीशनल अपॉलॉजी अब माफी नहीं मांगेंगे व्हाट सॉर्ट ऑफ ड्रामा इज दिस सर आई सीरियसली डोंट अंडरस्टैंड एंड एज फार एज द केस इज कंसर्न्ड यू आर अकाउंटेबल यू आर आंसरेबल टू पीपल लाइक ब्रह्मानंद पांडे हु इज अ शेयर होल्डर इन एजेएल एजेएल के 90 करोड़ लेकर के 2000 करोड़ की संपत्ति पे मालिक बन जाते हैं और अपने आप को संविधान से ऊपर मानते हैं Unacceptable. This is unacceptable. You are not above the constitution. You are not above the law of the land. एक सामान्य नागरिक की तरह रहना कब सीखेंगे आप लोग? और शुभ्रांश राय सिंपल सी बात यह है कि यहाँ पर करप्शन का मुद्दा है उसका इनसेंस और अदरवाइज इज गोइंग टू बी डिसाइडेड इवेंचुअली बाय द कोर्ट्स एंड बाय द एजेंसीज दिस इज नॉट फॉर सम डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल दिस इज अबाउट प्राइवेट बिजनेस लिटरली ये तो प्राइवेट बिजनेस को लेकर के है पार्टी को प्राइवेट बिजनेस के लिए क्यों खड़ा किया जा रहा है? जस्ट अ सेकंड मिस्टर कृष्णा शुभ्रांश राय को बोलने दीजिए। ऑब्जेक्शन है पहली इंपॉर्टेंट बात यह है कि कांग्रेस पार्टी ने 90 करोड़ रुपया दिया नेशनल हेराल्ड को उनके कर्मचारी उनके रिपोर्टर उनके एडिटर उनके पत्रकारों को सैलरी देने के लिए पहली इंपॉर्टेंट बात फिर से ध्यान से सुनिए जिसमें 67 करोड़ रुपीज सिर्फ सैलरी बांटने के काम और वीआरएस बांटने के काम आया था क्या ये लोगों को सैलरी और वीआरएस देना स्कैम है अगर ये स्कैम नहीं है तो आपका जो प्रोड्यूसर और न्यूज रूम जो स्कैम करके चला रहा है ये बताता है कि आपकी पत्रकारिता निष्पक्ष नहीं है एक दूसरी इंपॉर्टेंट बात अगर ईडी ने रिमांड किया क्वेश्चनिंग के लिए किसी को क्वेश्चनिंग पे बुलाना अगर स्कैम है तो ठीक है अगर वो स्कैम नहीं है तो फिर से आपकी पत्रकारिता के ऊपर सवाल है और तीसरी इंपॉर्टेंट बात टुडे आई सीन बिकॉज आई एम देयर पद्मजा सबसे ज्यादा अगर किसी का कैमरा और माइक था तो वो टाइम्स नाउ और टाइम्स नाउ नव भारत के मोर देन 10 रिपोर्टर्स आर इनटू दैट पर्टिकुलर प्लेसेस द एरिया इज सील्ड मोर देन मतलब थाउजेंड ऑफ थाउजेंड पुलिस व्हाट इज योर पॉइंट सर आपने हमारी रिपोर्टिंग का विश्लेषण तो कर दिया व्हाट इज योर पॉइंट एक मिनट पद्मजा कैन आई कंप्लीट यस कंप्लीट एक मिनट सुनिए तो सही बट कम टू द पॉइंट सुन लीजिए क्योंकि आपको मैं कहूं कि आपने जो गलत चला रहे हो देश के लोगों को मिसगाइड कर रहे हो उसके लिए आप माफी मांगो तो आप मांगोगे नहीं क्योंकि शायद हो सकता है चलाया क्या गलत ये तो बताइए आप तब से बताए भाषण दिए जा रहे हैं ये गलत क्या है एक मिनट पद्मजा सुनिए क्या आज वहाँ पर लोग थे जिनको पता नहीं था कि प्रोटेस्ट क्यों हो रहा है क्या ये पार्टी को खड़ा नहीं किया गया टू प्रोटेक्ट प्राइवेट इन्वेस्टिगेशन व्हाई क्या लोगों को अपने नेता के साथ ईडी के दफ्तर जाना गुनाह है हम तो अकेले थे चुपचाप थे शांत चले जा रहे थे क्यों भाई आखिर नरेंद्र मोदी और अमित शाह को किस बात का डर लगता But है सर व्हाट आर यू प्रोटेस्टिंग व्हाट आर यू प्रोटेस्टिंग यू आर सेइंग इन्वेस्टिगेशन नहीं होना चाहिए जिसने एक मिनट क्वेश्चनिंग के लिए नहीं बुलाना चाहिए पद्मजा 30 सेकंड मोर एक सेकंड शुभ्रांश राय लेट मी आस्क यू अ सिंपल क्वेश्चन प्लीज सुनिए बिकॉज़ यू वर देयर वो काम दिया है बोलिए मत सुनिए पद्मजा लिसन फर्स्ट नो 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 पद्मजा यू गो ऑन लिसनिंग लिसनिंग ये वो अखबार है जिसने अंग्रेजों को देश छुड़ाया था तो ये कौन से लोग हैं अभी आपने बोला ना सिंहासन खाली करो बिल्कुल इनको सिंहासन खाली करना पड़ेगा इन्होंने ईडी इनका वही डिपार्टमेंट है इलेक्शन जिताने का डिपार्टमेंट जो है ये नहीं बताया कि अगर एलिगेशन राहुल गांधी के खिलाफ है एज एन इंडिविजुअल तो फिर पार्टी उनका बचाव करने के लिए क्यों उनको वहां पे तैनात किया जाता है आज लोग बात कर रहे हैं नरेंद्र मोदी के स्टेटस पे उन्होंने अडानी के साथ उनका क्या रिश्ता है
जो उन्होंने श्रीलंका के अधिकारी को फेवर किया था। सर आप किधर की बात किधर ले जा रहे हो? आई हैव अ सिंपलर क्वेश्चन कि राहुल गांधी एज एन इंडिविजुअल इज अक्यूज्ड, व्हाई इज द पार्टी बीइंग डिप्लॉयड टू प्रोटेक्ट हिम? सिंहासन खाली करना पड़ेगा उन्हें भी और उनके चाहने वालों को भी। चलिए आपने बोल दिया तो हो गया। कुंतल कृष्णा, आई एम स्टिल ट्राइंग टू गेट एन आंसर टू द क्वेश्चन कि आज के सत्याग्रह की मांग क्या है? कि क्वेश्चनिंग नहीं होनी चाहिए, कि क्वेश्चनिंग घर पे होनी चाहिए, कि मेरे 90 करोड़ मेरे हैं, आपको कोई हक नहीं है सवाल पूछने का। मांग क्या है इस सत्याग्रह की? पद्मजा, टुडे ईडी वाज क्वेश्चन राहुल गांधी बिकॉज सेंट्रल गवर्नमेंट एंड मिस्टर मोदी वांटेड टू गिव अ मैसेज, अ क्लियर मैसेज that anyone who does not fall in line with whim and fancies of Modi, Shah and that RSS is will not be fair. Mind reading ना आप कर सकते हैं ना मैं कर सकती हूँ। आप मेरे को ये जवाब दीजिए, इस सत्याग्रह का मकसद क्या था? It is all working as frontals of BJP. Okay, इस आज के सत्याग्रह का मकसद क्या था? कि सिंहासन खाली करो, जनता आती है। मकसद यही था। ओके गुरु प्रकाश, ताकि सिंहासन खाली करो, जनता आती है। आप दोनों मेरे को थैंक यू कहिएगा एट द एंड। चलिए मैंने आपको कम से कम एक स्लोगन तो दे दिया, थोड़ा सा कंफ्यूजन था। गुरु प्रकाश जी, पद्मजा, 2013 द सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया सेज सीबीआई इज अ केज्ड पैरट। सीबीआई सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन पिंजरे में बंद एक तोते की तरह है। अब सीबीआई को पिंजरे में बंद तोते की तरह जिन्होंने बनाया था उनको आज सारी केसेस वैसी दिखती हैं। आई रियली पिटी दैट अ लॉट ऑफ कांग्रेस वर्कर्स एंड समवन आई डीपली रेस्पेक्ट, मिस्टर कुंतल कृष्णा, हु इज रिजन फ्रॉम द ग्राउंड। आई एक्सपेक्ट मोर रैशनैलिटी, मोर लॉजिक फ्रॉम यू। इतने रीड विन होने की जरूरत नहीं है दैट यू हैव टू सपोर्ट राहुल गांधी इन दिस केस। यू हैव टू सपोर्ट द रूल्स, यू हैव टू सपोर्ट द प्रोसीजर, यू हैव टू सपोर्ट द स्पिरिट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। योर लीडर, माय लीडर कैन नॉट बी अबव द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया। आपका नेता हो, मेरा नेता हो, इस देश में संविधान सर्वोपरि है और संविधान संगत प्रक्रिया, ट्रांसपेरेंसी, अकाउंटेबिलिटी मस्ट बी एंश्योर्ड एट ऑल कॉस्ट। ओके, आई एम गोइंग टू लीव इट एट दैट, स्पेशली बिकॉज शायद कल शुभ्रांश राय को दोबारा जाना पड़ेगा। कल भी प्रोटेस्ट बुलाया गया है क्योंकि फिर से राहुल गांधी को समन किया गया है। सो आई विल लेट यू कॉल इट अ नाइट, Mr. Shubhranshu Rai and Mr. Kuntal Krishna, thanks very much, all gentlemen, for having joined me. Thanks for watching. The News Hour at 10. We'll be right back after the break.